वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू ऑल गाइस आर एंजॉइंग योर डे वेरी वेल। आज हम चलेंगे उड़ीसा लिटिल तिब्बत, दैट इज़ वेल नोन एज जिरांगा, जो है गजपति डिस्ट्रिक्ट में। बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है। यहाँ एक बुद्धिस्ट का टेम्पल भी है, बहुत ही अच्छा प्लेस है। चलो चल के बात करते हैं। ओके, जिरंगा एक बुद्धिस्ट का मोनास्ट्री है। ये गजपति डिस्ट्रिक्ट के चंद्रगिरी एक गांव है, वहीं पे बहुत ही ब्यूटीफुल एरिया है ये। इट इज़ नियर अबाउट 280 किलोमीटर फ्रॉम ओडिशा कैपिटल भुवनेश्वर। अगर आप इस प्लेस को आना चाहते हो बाय बस तो नियरेस्ट बस स्टॉप इज़ बरहमपुर एंड रेलवे स्टेशन इज आल्सो बरहमपुर। बरहमपुर से आपको रेगुलरली बस मिल जाएगा चंद्रगिरी के लिए, वहीं से ऑटो ले लेंगे। और अगर आप ड्राइव करके आना चाहते हो तो इट विल टेक 5 to 6 आवर टू रीच दिस प्लेस। आप इस प्लेस को तप्तापानी से भी आ सकते हो। इट इज़ नियर अबाउट 35 किलोमीटर फ्रॉम तप्तापानी। अगर आपने मेरा तप्तापानी वाला व्लॉग नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हो। मैं अभी पहुंच चुका हूं जिरंगा में। इस एरिया को पद्मा संभव महाविहार भी बोलते हैं। ये इसका एंट्रेंस गेट है। पहले आपको अंदर जाने के लिए एक टिकट लेना पड़ेगा, जिसका प्राइस है 5 रुपीज़ पर हेड है। यही है हमारा बुद्धिस्ट का टेम्पल, और इसका जो टेम्पल का जो हाइट है लगभग 75 फीट है। और ये एरिया इतना ब्यूटीफुल है, बहुत ही सुंदर है यार। इस टेम्पल को बनाने के लिए 10 करोड़ रुपया खर्चा हुआ है। ये ईस्टर्न इंडिया की सबसे लार्जेस्ट मोनास्ट्री है एंड इट इज़ इनागुरेटेड बाय दलाई लामा इन 2010। यहाँ लगभग 200 बुद्धिस्ट मंक है। इस एरिया पे वो रहते और पढ़ाई भी करते हैं। और विंटर सीजन में इस प्लेस को देखने के लिए इंडिया भर से बहुत सारे लोग आते हैं। यहाँ पर एक गेस्ट हाउस भी है। अंदर आपको कुछ भी फोटोग्राफी अलाउ नहीं है। ये जो बुद्ध स्टैचू का जो हाइट है लगभग 21 फीट है। और ये एरिया बहुत ही डिसिप्लिन है।
अभी हम चलेंगे खसोड़ा वाटरफॉल जो है 4 किलोमीटर फ्रॉम जिरंगा। एक बहुत ही अच्छा पिकनिक स्पॉट है ये। Invincible. आप यहाँ फैमिली के साथ आके टाइम स्पेंड भी कर सकते हो और बहुत ही अच्छा एक पिकनिक प्लेस है। एंड आप यहाँ नहा भी सकते हो। और यहाँ पर साई टेम्पल और राम जी का टेम्पल भी है। इसका सीनरी बहुत ही ज़बरदस्त है, आप देख सकते हो। थैंक यू एवरीवन फॉर वाचिंग दिस वीडियो। इफ यू रियली एंजॉयड इट, प्लीज़ लाइक इट एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स। सो राइड सेफ, टेक केयर, बाय बाय।